जय श्री राधे राधे भाइयों। आज एक दिव्य जड़ी मिली है जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी है। जिन लोगों को खांसी रहती है, तमाम दवाई यूज की हैं फिर भी आराम नहीं है, तो देखिए एक पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि अरूसे के पत्ते के बारे में बताया था। आज हम आपको अरूसे के फूल के बारे में बताते हैं। देखिए आप दिव्य जड़ी, देखिए ये है अरूसे का पेड़ और ये हैं इसके फूल। जिनको खांसी रहती है, सारी दवाएं कर ली हैं फिर भी अगर कोई भी आराम नहीं मिलता है, तो आप बस इनके फूलों को यूं लीजिए और देख सकते हैं इस तरह लेने के बाद में इस तरह चूसने हैं आपको, आपकी खांसी दूर हो जाएगी। ये मीठे लगते हैं आपको। इस टाइम इस मौसम में फरवरी चल रही है, बहुत सारे पौधों पर फूल आए हुए हैं, आप देख सकते हैं। तमाम हम पेड़ आपको दिखाते हैं अरूसे के। देखिए ज़्यादातर फूल खिले हुए हैं। अगर किसी की खांसी नहीं जा रही है किसी भी दवा से, तो आप अरूसे के फूलों का उपयोग करें और भाई अपने रोगों को दूर करें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर लें भाई। देखिए दिव्य जड़ी बूटी।